मैम आपकी आवाज नहीं आ रही है। Am यस मैम। यस मैम। ऑडिबल? सो दिस क्लास इज गोइंग ऑनलाइन ओनली। आई डिड नॉट फाइंड एनी स्टूडेंट इन द क्लास। सब लोग ऑनलाइन ही है ना? जी ओके। Visible? मैडम आपकी आवाज नहीं आ रही है। Am I audible? Yes, ma'am. नहीं। Okay, my screen is visible or not? Yes, ma'am. My screen is visible. Yes, ma'am, it is visible. Okay, and all of you can hear me, so I should go ahead. Yes, ma'am. Yes, ma'am. Okay. So, water pollutants is the next thing which we have to discuss in water pollution. So, we'll be discussing water pollutants and the kind and the type of water pollution. So, if you look at the category of water pollutants, then they have large number of water pollutants which may be broadly classified under following categories. Organic, these are the broad categories which I am discussing. Organic water pollutants, inorganic, sediments, radioactive materials, thermal pollutants. Now, organic pollutants, they are what? They include oxygen demanding waste. Okay, जिस waste को degrade करने में oxygen की जरूरत हो उसको बोलते हैं oxygen demanding waste. Then you have disease-causing agents, you have plant nutrients, you have sewage, you have synthetic organic compounds and oil. Now we all know dissolved oxygen is very important for aquatic life. Dissolved oxygen क्या है? जो पानी में ऑक्सीजन प्रेजेंट है वो किस लिए चाहिए? बिकॉज दी प्लांट्स दे सर्वाइव ऑन दैट. उनका फोटोसिंथेसिस नहीं होगा, फिर जो एनिमल्स हैं वो ब्रीथ नहीं कर सकते हैं, सबको ऑक्सीजन चाहिए. सो द ऑप्टिमम अमाउंट ऑफ डिजोल्व ऑक्सीजन विच शुड बी प्रेजेंट इन द वाटर बॉडीज इट इज 4 to 6 ppm. Okay, and decrease in the dissolved oxygen is the parameter of water pollution. Dissolved oxygen हम simple determine भी कर सकते हैं labs में. I will discuss how to determine it. Okay, later on. अभी जब पहले हम देख लें pollution उसके बाद. So the decrease in dissolved oxygen is an index of water pollution. Then you have industrial waste from food processing plants, paper mills, tanneries. Waste from slaughterhouses and meat packing plants, then runoff from agricultural lands, they all come under organic pollutants. And these all require oxygen for their degradation. और ऑक्सीजन कहाँ से मिलती है? डिजोल्व ऑक्सीजन से. इससे डिजोल्व ऑक्सीजन का डिप्लीशन हो जाता है. Then what is the carrier of pathogenic microorganisms also, and it can cause immense harm to public health. Then waterborne diseases are thyroid and parathyroid. Dysentery and cholera, polio and infectious hepatitis,
and the responsible organisms, they are present in the feces or urine on infected people, and वो जो discharge होता है पानी वो सीधे water body में चला जाता है. जब आपका sewage discharge होता है उसका जो आप आजकल तो purification करे बिना discharge होना एकदम allowed नहीं है. crude sewage आप नहीं discharge कर सकते, but then also बहुत लोग use करते हैं water bodies. And in India, you know, we are trying our level best कि ऐसा ना हो, but then also many people are using it and they are directly discharging it into the water bodies. और वो जो contaminated water होता है अगर हम उसको drink कर लें, then we can get typhoid, paratyphoid, dysentery, cholera, polio, infectious hepatitis, all these diseases. Then ये हमने पिछले बार भी discuss किया था कि sewage and runoff from agriculture lands जो होते हैं, जिसमें ज़्यादातर nitrogen, phosphorus and potassium होता है, this is responsible for eutrophication. Okay, eutrophication is what? Algal bloom, large amount of other weeds, they grow. And this excessive growth क्या करती है, वो जो आपका clear water body होती है जिसको हम oligotrophic condition बोलते हैं, उसको वो eutrophication वाला मतलब कि marshy land में convert कर देती है. And it becomes a dead pool of water. Now the organic synthetic chemicals, they are also very harmful. They also come under your organic pollutants. और इसमें आप देखेंगे fuels हैं, plastics हैं, plasticizers हैं, fibers हैं, elastomers हैं, detergents हैं, paints हैं, insecticides हैं, food additives हैं, pharmaceutical waste हैं. They all come under this category. Then oil pollution has also increased. जैसे कि spill हो गया किसी cargo oil tanker से, जो sea में tanker जा रहा है cargo oil लेके, उससे spill हो गया. देन अगर आपके ऑफ शोर एक्सप्लोरेशन हो रहा है, प्रोडक्शन हो रहा है ऑयल का, उसमें से स्पिल हो गया, पाइपलाइन में से स्पिल हो गया, तो ऑयल की एक फिल्म बन जाती है वाटर बॉडी के ऊपर. एंड दिस व्हाट डज इट डू, इट रिड्यूसेस द लाइन ट्रांसमिशन टू द वाटर सरफेस. एम आई ऑडिबल? ठीक है ना? यस मैम, आई एम ऑडिबल. ओके, now pesticides is another category of pollutants which is very harmful. And isme aapka jyada tar aap dekhenge different categories hain. Pesticides kya hote hain? They are used generally for killing the unwanted microorganism or animals, jo bhi jaise mosquitoes hain, caterpillars hain, larvae hain, ye sab jo plants khate hain, ya fir uski boost karne ke liye agriculture ko you use pesticides. Usme bahut sare category hai. सिर्फ इंसेक्ट्स को किल करने के लिए नहीं आते हैं, हर्बिसाइड्स भी होते हैं, हर्ब्स जो अनवांटेड होते हैं उनको किल करने के लिए होते हैं, देन फंजीसाइड्स फंगस को किल करने के लिए होते हैं. सो यू हैव डिफरेंट कैटेगरीज ऑफ पेस्टिसाइड्स. इंसेक्टिसाइड्स में ज़्यादातर ऑर्गेनोफॉस्फोरस कंपाउंड यूज होंगे, हर्बिसाइड्स में ज़्यादातर क्लोरोफिनॉक्सी कंपाउंड यूज होते हैं, और जो फंजीसाइड्स है उसमें डायथायल कार्बामेट ग्रुप कंटेनिंग कंपाउंड यूज होते हैं. एंड दीज पेस्टिसाइड्स व्हेन दे वर डिस्कवर्ड दे वर कंसिडर्ड टू बी अ बून because of the eradication of diseases like malaria, typhus, and they were also boosting crop production. But what happened, jab ye food chain mein aa gaye, then they became very harmful. Kya hota hai, aapne pesticide dala ya chhidka, to plant ne usko take up kar liya, bahut zyada agar hai, suppose animal ne bhi usko take up kar liya, koi bhi insect ne usko take up kar liya, ab plant se kya hua, jo insect ne khaya uske paas chala gaya, fir insect ko bird ne khaya, bird ke andar aa gaya, aur fir bird jo feed kar rahi hai लावर पे एंड ऑल, दे आर बिकमिंग कंटामिनेटेड. आदमी क्या करेगा, आदमी वो प्लांट भी खा सकता है, वो बर्ड भी बहुत लोग खाते हैं, उस क्या हुआ, फूड चेन में आ गया. एंड देन व्हेन इट कम्स इन फूड चेन दे आर वेरी हार्मफुल. पेस्टिसाइड्स का क्या होता है, वो आपके बॉडी में जब जाते हैं, दे कैन आप एक एंजाइम होती है बॉडी में एसिटाइलकोलीन एस्ट्रेस, वो आपके जो सिनाप्स नर्व ट्रांसमिशन का जो पॉइंट होता है वहाँ पे उसका काम होता है कि एसिटाइलकोलीन जो डेवलप हो रहा है उसको ब्रेक डाउन कर दें. व्हाट डज इट डू, अगर पेस्टिसाइड प्रेजेंट है वो इस एंजाइम को इनहिबिट कर देता है, एंड देन जो एसिटाइलकोलीन एस्ट्रेस का काम है वो अपना काम नहीं कर पाती है, द ब्रेकिंग डाउन ऑफ एसिटाइलकोलीन. तो वो एसिटाइलकोलीन अगर वहाँ पर डेवलप हो गया तो क्या होगा, नर्व ट्रांसमिशन इफेक्ट होगा. सो पेस्टिसाइड्स वर कंसिडर्ड टू बी अ बून, बट अगर आज के डेट में हम बात करें तो पेस्टिसाइड बैंड है. डीडीटी स्पेशली हैज बीन बैंड, मेनी पेस्टिसाइड्स हैव बीन बैंड. उसकी जगह अदर थिंग्स आर कमिंग इनटू कंसिडरेशन विच आर नॉट सो हार्मफुल. देन यू हैव सर्फेक्टेंट्स, दे कैन बी आयनिक एनायनिक सर्फेक्टेंट्स. अगर इसको भी आप वाटर बॉडी में डिस्चार्ज करते हैं तो दे लोअर द सरफेस टेंशन ऑफ द लिक्विड. देन यू हैव बिल्डर्स, जो
डिटर्जेंट्स में जनरली एडेड रहते हैं, जो वो क्या होता है, वो पानी के संग अगर रिएक्ट करेंगे तो इस सर्फेक्टेंट को और ज्यादा एक्टिवेट कर देते हैं. एंड देन दीज कंबाइंड टूगेदर सर्फेक्टेंट्स एंड बिल्डर्स ऑफ डिटर्जेंट्स दे कॉल कॉज वाटर पॉल्यूशन. फोमिंग होगी वाटर बॉडीज में, फ्रॉदिंग होगी वाटर बॉडीज में, सर्फेस टेंशन उसका लोअर हो जाएगा, एक फिल्म बन जाएगी. एंड सबसे बड़ी प्रॉब्लम क्या है कि पर जो सर्फेक्टेंट्स होते हैं उसमें एल्काइल बेंजीन सल्फोनेट्स प्रेजेंट होते हैं. ओके, एंड दीज एल्काइल बेंजीन सल्फोनेट्स जो होते हैं ये बहुत परसिस्टेंट है सर्फेक्टेंट्स में. ये मतलब आपका बहुत दिन तक स्टेबल ऐसे पड़े रहेंगे और इनका कोई डिग्रेडेशन नहीं होता है. तो दिस बिकम्स वेरी हार्मफुल. अब क्या हो रहा है आजकल, लीनियर एल्काइल बेंजीन सल्फोनेट्स का इंट्रोडक्शन हो गया है डिटर्जेंट्स में. लीनियर एल्काइल बेंजीन सल्फोनेट्स होते हैं या दे आर मोर बायोडिग्रेडेबल सो दे कैन बी इजली रिमूव. एंड दीज हाइड्रोलाइसिस, देखिए इसका ये एग्जाम्पल लिखा हुआ कैसे हाइड्रोलाइज हुआ. एंड दीज हाइड्रोलाइसिस प्रोडक्ट्स दे डू नॉट पोज एनी थ्रेट टू एक्वेटिक एनिमल लाइफ. देन वी कम टू मरीन पॉल्यूशन. मरीन में जो आप डालते हैं सीज में, उसमें क्या होता है, ज़्यादातर इंडस्ट्रियल वेस्ट होता है, हैवी मेटल्स होते हैं, इंसेक्टिसाइड्स होते हैं, माइंस का वेस्ट होता है, अर्बन एंड रूरल सुवेज वेस्ट होता है, फार्म एंड फॉरेस्ट रन ऑफ्स रहता है. देन यू हैव ऑयल पोल्यूशन. ओके, सो दीज कम अंडर जो भी हमने डिस्कस किया ऑर्गेनिक पोल्यूटेंट्स. अब हम इनऑर्गेनिक पोल्यूटेंट्स की बात करते हैं. This group consists of inorganic salts, mineral acids, finely divided metals or metal compounds, trace elements, complexes of metal with organics in natural water, and organometallic compounds. And the metal-organic interactions involve organic species of both pollutants, such as EDTA and natural origin. And such interactions depend on and play a role in redox equilibria. ये जो interaction है, जो redox equilibria, ये आपको अलग से पढ़ाया जाएगा. ये जब आप पढ़ेंगे लैंड पॉल्यूशन, या आपको अलग से पढ़ाया जा रहा हो, उसमें ये आपको पूरा बताया जाएगा कि कैसे इंटरेक्शन हो जाता है मेटल और ऑर्गेनिक का. क्योंकि आपका फल्विक एसिड और ह्यूमिक एसिड जो होता है वो नेचुरली वाटर बॉडीज में प्रेजेंट रहता है, और वो इंटरेक्ट कर सकता है आपका जो मेटल एंड ऑर्गेनिक जो आपने और चीज़ें डिस्चार्ज की वाटर बॉडीज में. और ये बहुत एक्साइट रिएक्शन शुरू हो जाता है, रिडॉक्स इक्विलिब्रियम रिडॉक्स रिएक्शन शुरू हो जाता है, कोलाइड्स का फॉर्मेशन हो जाता है, एसिड बेस रिएक्शंस हो जाते हैं जो कायदे से नहीं होने चाहिए. एंड दीज आर एक्सेलरेटेड और कैटलाइज्ड इन द प्रेजेंस ऑफ माइक्रो ऑर्गेनिजम्स एंड दे आर वेरी हार्मफुल, क्योंकि उनके जो प्रोडक्ट्स फॉर्म होते हैं दे आर नॉट वेरी गुड. एंड दे इफेक्ट द इम्पैक्ट ऑफ ग्रोथ ऑफ एल्गी इन वाटर एंड टॉक्सिसिटी इन द एक्वेटिक इकोसिस्टम्स. देन यू कैन ऑल्सो हैव एसिड माइन ड्रेनेज. जनरली आप देखेंगे कोल माइंस जो है जिनको अबैंडन किया जा चुका है, दे डिस्चार्ज लार्ज क्वांटिटीज ऑफ सल्फ्यूरिक एसिड एंड आयरन हाइड्रोक्साइड्स. एंड इससे क्या होता है कि आपका धीरे धीरे जो होता है पानी में आयरन की क्वांटिटी जो है इट स्टार्ट्स इंक्रीजिंग एंड द वाटर बॉडीज दे बिकम फ्रॉम देयर वाटर. अगर आप देखेंगे तो उसका नॉर्मल जो पीएच होता है वो न्यूट्रल होता है, वो एसिडिक बेसिक अगर कुछ भी हो तो वो पॉल्यूशन में आता है. एंड सीरीज ऑफ रिएक्शन, क्योंकि वाटर में माइक्रो ऑर्गेनिज्म ही प्रेजेंट है, अगर आप कुछ भी डिस्चार्ज करना जो वहाँ नहीं प्रेजेंट है तो वो एक दूसरा ही मैकेनिज्म वहाँ शुरू हो जाएगा. जैसे कि कोल में ज़्यादातर FeS2 आप देखेंगे, आयरन सल्फाइड प्रेजेंट रहेगा, और वो क्या करेगा, पानी की प्रेजेंस में उसको ऑक्सीजन अगर मिल जाए इट गेट्स कन्वर्टेड टू फेरस आयंस, और ये फेरस आयंस इन प्रेजेंस ऑफ ऑक्सीजन गेट कन्वर्टेड टू फेरिक आयंस. और मगर ये वैसे तो बहुत स्लो रिएक्शन में, अगर पानी में क्या मिल गया, आयरन बैक्टीरियम मिल गया, थायोबैसिलस peroxidans and or be variety of bacteria present is reaction ko catalyze kar denge. ab isse kya ho raha hai pani mein, ab dekhiye zyada tar ferric ion ban gaya hai, HSO4- ban raha hai, which is not very good. and ye ek reaction chalta hi rahega, and jo aapka iron sulfide hai uska dheere dheere karke dissolve hoke pura pani mein pahunch jayega, and ferrous hydroxide ka aapko precipitate pani mein milega. एंड धीरे धीरे करके जब सल्फ्यूरिक एसिड की मात्रा बढ़ती जाएगी, H+ बढ़ता जाएगा, तो आपका वाटर अगर एसिडिक हो गया तो जो एक्वेटिक लाइफ है इट विल बी डिस्ट्रॉयड. नाउ यू हैव सेडिमेंट्स.
Am I clear till here, all of you? Am I clear till here? Yes, madam. Okay. So I move ahead. The next is your sediments. Sediments माने क्या हुए? जो soil erosion के कारण छोटे-छोटे soil के particles बनते हैं, उसको हम sediments बोलते हैं. Okay. तो जब बहुत बार होता है landslides हो जाता है या बहुत तेज बारिश हुआ तब पानी जो अपने संग soil को break करके wash out करके लेके आता है, उसको हम sediments बोलते हैं. Sediments generally reach the water bodies by being washed out from the higher altitudes or by sewage discharge. और कहीं से भी आ सकता है, एग्रीकल्चर लैंड से भी आ सकता है. आपने बहुत, इसीलिए बोलते हैं ना, बहुत ज्यादा डिफॉरेस्टेशन नहीं करना चाहिए. हम लोग क्या कर रहे हैं, जो फॉरेस्ट होता है उसमें जो आपके बिग बिग ट्रीज प्रेजेंट होते हैं, वो सॉइल को होल्ड करके रखते हैं, उनकी जो जड़ होती है. हेलो, हम क्लास में हैं, हम आपसे थोड़ी देर में बात करते हैं. ठीक. सो व्हाट हैपेंस इज दैट इफ यू हैव प्लांटेड बिग ट्रीज देन देयर जो उनके जड़ होते हैं, दे आर एबल केपेबल ऑफ होल्डिंग दी सॉइल पार्टिकल्स. अब आपने पूरा बैरन लैंड कर दिया, पानी बरस रहा है, उसको एग्रीकल्चर के लिए आप यूज कर रहे हैं, उसको बाद में खुदाई कर रहे हैं. अब क्या होगा जब पानी बरसेगा? पूरा वॉश आउट होकर चला जाता है आपके वाटर बॉडीज में. अब अगर ये जो बहुत ज्यादा जो सेडिमेंट है वो अगर वाटर बॉडीज में पहुंचा तो व्हाट विल इट डू? वो जाके वहां पे डिपॉजिट होना शुरू हो जाता है. एंड जो बॉटम लेवल है आपके वाटर बॉडीज के, स्टार्ट्स इंक्रीजिंग, तो फ्लड्स ज्यादा आएंगे, वाटर मडी जैसा दिखेगा. फिर इसमें बहुत बार आपके मेटल आयंस होते हैं इस सेडिमेंट्स में, उसकी जो ट्रेस मेटल की क्वांटिटी वो बढ़ जाएगी पानी में. एंड देन इसके अंदर कुछ और जो आयंस प्रेजेंट है उनका कुछ एक्सचेंज भी शुरू हो सकता है एक्वेटिक मीडियम के साथ. सो डिफरेंट सीरीज ऑफ रिएक्शंस कैन अकर विच आर नॉट वेरी एडवाइजेबल. हमारे पास पहले उसमें मेटल नहीं थे, ट्रेस मेटल बहुत कम थे. हमने उसके सपोज कॉपर, क्रोमियम, मॉलिबेडियम, निकल, कोबाल्ट, मैंगनीज, ये सब बड़े हार्मफुल मेटल्स हैं, इनकी क्वांटिटी इंक्रीज कर दी और ये पानी से आपने पी लिया, इट विल इफेक्ट यू डायरेक्टली. फिर आपने अगर पानी का जो बेड है उसे बहुत ज्यादा सेडिमेंट डिस्चार्ज कर दिया, तो डिफरेंट डिफरेंट टाइप्स ऑफ रिएक्शंस, वो आपकी ह्यूमिक एसिड एंड फल्विक एसिड इज ऑलरेडी प्रेजेंट, उनसे रिएक्शन हो सकता है. देन आपके वाटर बॉडी का लेवल ऊपर हो जाएगा क्योंकि नीचे बहुत ज्यादा उसका बेस जो है वो बढ़ता चला जा रहा है, बेड जो है उसका बढ़ता जा रहा है उसकी ऑल्टीट्यूड. देन फ्लडिंग शुरू हो जाएगी. ऑल दीज थिंग्स हैव बीन ऑब्जर्व्ड. देन यू हैव रेडियो एक्टिव मटीरियल्स. नाउ इनका क्या सोर्स है? हमने माइनिंग करी, ओर से उसका जो बचा था वो डाल दिया पानी में. फिर हमने न्यूक्लियर पावर प्लांट या न्यूक्लियर वेपन्स का यूज किया और जो हमने कंडक्ट किए टेस्ट, उससे जो बचा हुआ वेस्ट था वो डाल दिया हमने पानी में. फिर हम रेडियो एक्टिव आइसोटोप्स का यूज कर रहे हैं मेडिकल इंडस्ट्रियल रिसर्च एप्लीकेशन में, उसका जो बाय प्रोडक्ट है या वेस्ट है वो हमने डाल दिया. ज्यादातर क्या एडवाइजेबल है कि आप न्यूक्लियर वेपन्स के लिए कोई भी टेस्टिंग कर रहे हैं या कोई भी आप न्यूक्लियर मटेरियल यूज कर रहे हैं किसी भी पर्पज के लिए, चाहे वो मेडिकल हो, रिसर्च हो, उसको हमें बिग बिग बॉक्सेस में जो बहुत थिक आयरन या फिर थिक मटेरियल से बने होते हैं उसमें आप उसको रखिए और उसको एकदम दूर ऐसे लैंड में ले जाके जहाँ कोई रहता वहता ना हो, एकदम दूर जाके जहाँ कोई वेजिटेशन भी ना हो, वहां पे खूब गहरा गड्ढा खोद के उसमें उसको डंप कर दीजिए. क्योंकि आप जानते हैं रेडियो एक्टिव मटीरियल बहुत साल तक दे गो ऑन डिस्चार्जिंग रेडिएशन विच आर वेरी हार्मफुल. यू डंप इट, दिस इज द प्रॉपर प्रोसीजर विच इज अप्रूव्ड बाय साइंटिफिक ऑर्गेनाइजेशन, बट इतना कोई फॉलो नहीं करता है एंड दैट इज द मेन प्रॉब्लम. ओके. So all these radioactive materials, they are very long lived and they remain as such. And agar a body mein aapke pahunch gaye, toh wahan pe bhi they will create a number of disorders. Jaise strontium pe example hai, it is chemically similar to calcium and it accompanies soil, plants and animals. So agar wo calcium body uptake kar rahi hai, usko zaruri hai lena, toh strontium bhi uske sang aa jayega. Aur strontium, jaise calcium deposit hota hai jyadatar bones mein ya teeth mein, वहां पर जाके स्ट्रॉन्शियम भी डिपॉजिट हो जाएगा उसी के साथ. अब स्ट्रॉन्शियम तो कैल्शियम जैसे नहीं है, वो तो रेडियो एक्टिव है, तो वो क्या करेगा, वो रेडिएशन वहां पे देगा एंड दिस लीड्स टू एनीमिया और ब्लड सेल फॉर्मेशन, सो मेनी सेकेंडरी प्रॉब्लम्स अराइजेस. सो अगर न्यूक्लियर पावर प्लांट्स की बात करें तो उनका जो रेडियो एक्टिव वेस्ट होता है वो क्या होता है, लिक्विड वेस्ट होता है, देन फिशन प्रोडक्ट्स होते हैं और हीट होता है. अगर आप
पानी भी थर्मल पॉल्यूटन उनको जो बोला जाता है, कोई भी पानी जरूरी नहीं न्यूक्लियर पावर प्लांट है, इंडस्ट्रियल वेट से भी आ सकता है गर्म गर्म पानी. इफ हीटेड वाटर इज जस्ट डिस्चार्ज इन टू द वाटर बॉडीज देन इट इंक्रीजेस द टेम्परेचर ऑफ द वाटर बॉडीज. तो डिजॉल्व ऑक्सीजन जो प्रेजेंट होगा वो कम हो जाएगा, बहुत सारे जो प्लांट्स हैं एनिमल्स हैं उनको रिक्वायर्ड डिजॉल्व ऑक्सीजन नहीं मिलेगा. या आपने पानी का बहुत टेम्परेचर इधर उधर वैरी कर दिया गर्म पानी डाल के उसमें, तो देन the vegetation or the plants or the animals they may also not survive. So it is not advisable to vary any normal environment which is already present. So these are the examples which you are seeing. Acha, one thing I want to ask you first. Ek Google classroom hum create kar rahe hain, uska link aap logo ko sabko mil jayega, usko join kar lijiyega. ओके अभी आप लोग ने के पास लिंक गया है कि नहीं मैम? एक्चुअली किसी किसी का ऐसे भी है जिनके मेल मेल वो अपडेट नहीं हुए हैं मैम. सेंट्रल ऑफिस से एग्जामिनेशन कंट्रोलर ऑफिस से मेल वो चेंज हो चुके हैं फिर भी आप लोग के पास गए हैं या नहीं गए हैं, दैट इज द प्रॉब्लम. हम लोग के पास लिंक नहीं है, आपका कहने का मतलब ये. अच्छा एक बार चीज और बताइए, पिछली बार जो प्रॉब्लम थी कुछ और बच्चों के पास चला गया था ईमेल, इस बार तो ये प्रॉब्लम नहीं आई है? कोई एक्स्ट्रा बच्चों के पास जो आप लोग हैं क्लास के उन्हीं के पास सर मेल गया है? आप लोग सब सेक्शन ए के बच्चे हैं ना जितने लोग हैं क्लास में? यस मैम. ओके देन ठीक, तो ये प्रॉब्लम पहले सॉल्व हो गई. अब आप बोल रहे हैं कुछ कुछ बच्चों के पास मेल नहीं गया, ये आप बोलना चाह रहे हैं ना? यस मैम, मेरे पास भी नहीं आया मैम. ओके ठीक है, अभी हम आपको गूगल क्लासरूम का लिंक भेजवाएंगे. जिनके पास मेल नहीं आता है दे कैन डायरेक्टली मेल कि उनको नहीं मिला है. ओके यस मैम, एक मिनट मुझे देखने दीजिए. हाँ बोलिए. कैन आई सेंड माय मेल इट ऑन इन योर मेल सच दैट यू विल जस्ट ऐड माय मेल? जिसको मेल उसकी बात मैं कर रही हूँ, बच्चों से मैं पूछ रही हूँ. हाँ कोई तो बताइए किस मेल आईडी से मिला है. Yes? अरे कोई बच्चा बोलेगा किस मेल आईडी से गया है मेल? मैम किसी ने ग्रुप पे शेयर किया था तो हम लोगों ने वहीं से ज्वाइन किया है, मेल तो सबको नहीं आया. नहीं किसी को भी नहीं मिला है क्या? आप लोग 61 मुझे दिख रहे हैं, अगर 67 65 दिख रहे हैं, किसी को मेल नहीं मिला है? किसी को तो मिला होगा मैम, व्हाट्सएप ग्रुप पे सेंड था. नहीं व्हाट्सएप तो मैंने ही सेंड किया अभी सुबह सुबह आप लोग को गूगल मीट का लिंक. मेल किसी को मिला है कि नहीं मिला है? नो मैम, मुझे भी नहीं आया था. नो मैम, किसी को मेल नहीं मिला है आप लोग में से? नो मैम. नो मैम. अच्छा रुकिए, तो मैं एक आपको अपना मेल आईडी दे रही हूँ. आप इस दोनों मेल आईडी पे अपना जो लोग हैं यहाँ पे अपना मेल हमको भेज देंगे, ठीक है? जैसे कि वी कैन क्रिएट वन क्लासरूम फॉर यू ऑल. यहां पे नहीं भेजिए, जो मैं मेल आईडी भेज रही हूं उस पे भेजिए. देखिए मैंने आपको दो मेल आईडी भेजा है, वन इज माय नेम idatiwarya@bhu.ac.in, वन अनदर इज वन इज forensicsciencecoordinator@gmail.com, ठीक है? ओके हम दोनों में से एक नहीं दोनों पे आप भेज दीजिए क्योंकि वो हम उसका गूगल क्लासरूम बनवा लेंगे फिर और आप लोगों को सबको ऐड कर लेंगे, तो इससे कोई प्रॉब्लम नहीं होगी. जो बोल रहे हैं किसी किसी का मेल आईडी नहीं आया उनका भी हो जाएगा इंक्लूड, ठीक है? और ऐसा भी कर सकते कि एक बच्चा किसी का सबका लिख के एक ही मेल में भेज दे, ज्यादा इजी पड़ जाएगा. मेल कोई ऐसा बच्चा है जो इनिशिएटिव लेना चाहेगा सबका लिख के भेज दे हमको?
हाँ कोई कोई बच्चा लेगा इनिशिएटिव? आप लोग इंडिविजुअली भेजना चाहते हैं? वो नहीं, इंडिविजुअली नहीं भेजेंगे, वो एक ही में अटैच करके आपको भेज देंगे सबका। हाँ तो फिर कोई बच्चा ये इनिशिएटिव ले ले, कौन ले रहा है बताइए मुझे, अपना नाम बताइए, जैसे कि हमें मालूम रहे ना किस बच्चे ने भेजा है। आप लोग उस बच्चे को सब लोग भेज दीजिए, कौन बच्चा कौन कौन लड़की थी वही बोल दे। मैम ऐसा भी किया जा सकता है कि एक हम लोग क्रिएट कर लेते हैं उसमें जो ओल्ड मेल और न्यू मेल का ऑप्शन क्रिएट करके, जो न्यू मेल जिसे भी ऐड करवाने हैं, एंड देन वी विल जस्ट सेंड ऑल द गूगल लिंक गूगल फाइल टू यू। देखिए आप बहुत कंफ्यूजन की बात कर रहे हैं, दो दो मेल भेजेंगे वो, फिर जो ऑफिस में क्रिएट करता है लिंक वो दोनों मेल को इंक्लूड कर लेगा। इससे बेटर ये है कि आप लोग सब लोग आपस में तो ग्रुप में है ही ना, एक बच्चा जैसे कार्तिक है आप ही से मैं बोल रही हूँ, आप ही ले लीजिए रिस्पॉन्सिबिलिटी, सारे बच्चे आपको भेज दें अपना मेल आईडी, एक उस पे शीट पे बस उसको टाइप करके नेम हमको भेज दीजिए। ओके मैम। और इजी भी रहेगा, फिर कोई बच्चा छूटेगा भी नहीं, किसी की शिकायत भी नहीं रहेगी। नेक्स्ट क्लास आपका थर्सडे को, अमाउंट ऑफ टाइम भी है, आप दो तीन दिन में हमको भेज दीजिए संडे तक। यस मैम, मैं सेंड कर दूंगा मैम। ओके हां, ये बेस्ट। सो ऑल ऑफ यू एग्री विद इट? यस मैम। ओके सो ऑल ऑफ यू सेंड योर ईमेल आईडी जो भी आपको ऐड करवाना है टू कार्तिक। ओके एंड देन ही विल क्रिएट वन जो भी है नाम से और उसका क्या ईमेल आईडी, एंड वी विल क्रिएट अ गूगल क्लासरूम, उसमें आपको बुलाएंगे सब लोग। सो कि वहां पे जो हम लेक्चर्स ले रहे हैं इसका जो हमें आपका जो भी भेजेंगे इसके रिगार्डिंग मटेरियल वो उसी में भेजेंगे, ठीक है? So you can easily access by that Google Classroom all these lectures. ठीक है ना? Is it okay? So हम आगे बढ़ रहे हैं फिर। Yes ma'am. Okay. अच्छा one more thing, आप लोगों को मालूम होगा ना कि आपका class test होना है दशहरा से पहले। Yes, ma'am. हाँ तो इसमें हम दो लोग पढ़ा रहे हैं इस पेपर में, आपको मालूम ही होगा हम हैं और डॉक्टर लाल बहादुर है ना इस पेपर में। Yes, ma'am. ये डॉक्टर श्रुति है, कौन है? I don't remember. कौन दोनों से कौन है? श्रुति मैम एनालिटिकल पढ़ा रही है, तो वही लाल बहादुर सर हैं। एनवायरमेंट लाल बहादुर है ना? Yes, ma'am. Okay, तो मैं उनसे भी ले लूंगी और मैं आपको बता रही हूँ कि जो हम आपको लेंगे क्लास में, आज आपकी डेट है 23rd, ओके तो हम मान के चलना है कि हम ये क्लास टेस्ट आपका रखेंगे अक्टूबर के फर्स्ट वीक में, ठीक है? अगली क्लास तक जो भी हम आपको पढ़ाएंगे, अगला क्लास आपको मिलेगा 30th को, वहां तक जो हम पढ़ाएंगे वो क्लास टेस्ट में देंगे, ठीक है? ओके ना? यस मैम। ओके एंड आपके असाइनमेंट के लिए जो 5 मार्क्स का होगा उसके लिए हम आपको एक दे रहे हैं असाइनमेंट, वेरी सिंपल असाइनमेंट आई एम गिविंग यू, क्योंकि आपका क्लास टेस्ट जो है 35 मार्क्स का आपका ये सेक्शन होगा, दूसरा सेक्शन आपका न्यूक्लियर केमिस्ट्री होता है, सो इसमें आपका जो आपका क्लास टेस्ट होता है 30 मार्क्स का होता है, तो ये 15 मार्क्स का आपका रहेगा, तो इसमें 10 मार्क्स आपका क्लास टेस्ट लेंगे एंड 5 मार्क्स का आपका असाइनमेंट रखेंगे, तो जो 10 मार्क्स का क्लास टेस्ट रहेगा इट विल बी अप्रॉक्सीमेटली ऑफ हाफ एन आवर, और उसमें हम लोग कंबाइंड देंगे हम लाल बहादुर जी, और जो आपका असाइनमेंट है उसके लिए हम आपको छोटा सा टॉपिक दे रहे हैं कि जो भी आपके पैरामीटर्स हैं हम आपको जो पढ़ाएंगे वाटर क्वालिटी पैरामीटर्स, इसकी सैम्पलिंग कैसे करते हैं और इसका एस्टिमेशन कैसे करते हैं, ये आपका असाइनमेंट रहेगा। सो आई एम रिपीटिंग इट व्हाट यू हैव टू डू वाटर पॉल्यूशन, आई एम राइटिंग इट ऑल्सो इन द चैट बॉक्स, वाटर पॉल्यूशन सैम्पलिंग, वन मोर थिंग प्रिजर्वेशन एंड एस्टिमेशन ऑफ सम इम्पॉर्टेंट वॉटर क्वालिटी पैरामीटर्स, ठीक है? देखिए मैंने डाल दिया चैट बॉक्स में, जो पैरामीटर्स आपके सिलेबस में मेंशन है सिर्फ उनको लेना और एक्स्ट्रा कुछ भी नहीं लेना है, उसी कैसे सैंपलिंग कैसे प्रिजर्व किया जाता है उसका कैसे एस्टिमेशन किया जाता है, इससे क्या होगा जो हम आपको पढ़ा रहे हैं उसका पूरा आपका रिवीजन भी अच्छे तरीके से हो जाएगा और आपको ये समझ में भी आ जाएगा, बिकॉज वेरी इंपॉर्टेंट टॉपिक है, मैं आपको कुछ भी इररिलेवेंट टाइप का नहीं दे रही हूँ जिसका आपको जरूरत ना हो, इट इज वेरी एप्लीकेबल डेली लाइफ के लिए काम आएगा,
ठीक है ऑल ऑफ यू? यस मैम. ओके सो ट्राई टू फिनिश इट बाय मे बी आई विल टेल यू बाय 15th और 16th अक्टूबर की डेट दे देना है, क्योंकि आपका इधर क्लास टेस्ट रहेगा तो आप लोग नहीं शायद इसको फिनिश कर पाएंगे. जैसे क्लास टेस्ट खत्म उसके बाद लौट के आएंगे तो अक्टूबर 3rd वीक तक इसको फिनिश करने की कोशिश करेंगे. इज इट ओके? यस मैम. हाँ तो ये अक्टूबर आई एम गिविंग यू 23rd, अक्टूबर 23rd तक आपको उसको सबमिट करना है. सबमिटेड बाय अक्टूबर 23rd. ओके इज इट क्लियर? यस मैम. ओके सो दिस इज योर असाइनमेंट एंड द क्लासेस आई ऑलरेडी टोल्ड यू, जो भी जितना भी हम लोग कवर कर पाएंगे अगले क्लास तक उतना ही आएगा. एंड डेट एग्जैक्ट कब होगा क्लासेस वो आपको बता दी जाएगी. दशहरे के पहले, आपके वेकेशन के पहले ही होना है. ठीक है सो वी मूव फर्दर. Is what we were doing thermal pollution. मैं क्लास टेस्ट ऑनलाइन हुई क्या मैं? हाँ क्लास टेस्ट कैसे होगा? मोस्ट प्रोबेबली ऑनलाइन ही होगा, क्योंकि आप लोग कितने बच्चे हैं इस सेक्शन में? ऑलमोस्ट सारे मैम. हाँ अकॉर्डिंग कितने हैं मैम? जो भी हैं वो ऑनलाइन ही प्रीफर्ड कर रहे हैं तो. नहीं नहीं है कितने में वो पूछ रही हूँ, नंबर बताइए मुझे. 90 है. अभी तो मुझे बड़े कम दिख रहे हैं इस क्लास में, सिर्फ 65 ही दिख रहा है. भाई जो हम मोर और लेस करते हैं नहीं तो उनको भी बता दीजिएगा, क्योंकि क्लासेस बार बार नहीं होगा, सबको मैं इन्फॉर्म कर दे रही हूँ. अगर हाँ जो लोग नहीं आ रहे हैं और कुछ ही लोग क्लासरूम में आएंगे तो ये ऑनलाइन ही होगा, तब तो कोई चांस ही नहीं है इसको ऑफलाइन होने का. सब आएंगे तभी ऑफलाइन हो सकता है, और जो नहीं आ रहे हैं उनके लिए दोबारा नहीं होगा. और ना डेडलाइन एक्सटेंड होगी जो मैंने आपको दिया है असाइनमेंट का. और मैं सीधे फिर जीरो दूंगी, फिर मेरे पास मत आइएगा रोते हुए. इसलिए जो भी एब्सेंट है उनको एकदम क्लियर ही बता दीजिएगा, ठीक है? क्योंकि मेरे हिसाब से ऑनलाइन क्लास सब लोग कर सकते हैं, उसमें कोई बहुत बड़ी प्रॉब्लम नहीं है. ठीक है ना? ओके मैम. सो वी मूव अहेड. सो फॉर थर्मल पॉल्यूशन अगेन एज वी वर डिस्कसिंग, मतलब क्या हुआ कि आपने कुछ हॉट वाटर हैज बीन डिस्चार्ज्ड एंड कोल या न्यूक्लियर फ्यूल का जो प्लांट्स है वहां से जो वाटर इफ यू आर डिस्चार्जिंग विच हैज बीन यूज देयर, देन यू गेट अ फ्रैक्शन ऑफ हीट विच इज कन्वर्टेड, which is not converted into any useful work and it is being wasted. So you are there. Eutrophication I had already discussed last term. ये यहाँ पे भी देखिए एक टॉपिक है. जब जैसे गूगल क्लासरूम बनता है हम आपको ये पूरा मटेरियल भेज भी देंगे. व्हेन यू आर डिस्चार्जिंग एग्रीकल्चरल रन ऑफ और सुवेज विच कंटेन्स फॉस्फेट्स और अदर न्यूट्रिएंट्स लाइक नाइट्रोजन एंड फॉस्फोरस, देन दे एंटर द वाटर बॉडीज एंड दे कॉज ओवर न्यूट्रिशन. ओवर न्यूट्रिशन मीन्स व्हाट? एक्सेस ऑफ दीज प्रेजेंस ऑफ नाइट्रोजन फॉस्फोरस एनी कंपाउंड्स दे कॉज दे आर वेरी suitable for algal bloom. Algae thrive on these. And so the clear body of water, which is known as oligotrophic condition, it converts into a eutrophic body. Means what? This clear body is now not clear. So, uske upar pura aap dekhenge green development of algae, and this clear water body it becomes a marshy land or a debris land, and this now water body is not fit for any purpose, and the aquatic life it will perish. And this ultimately will be converted into a dry land. Wastewater treatment we will do later on. यहाँ पे हम stop करते हैं. Wastewater treatment भी आपके course में ही हम लोग next turn पे करेंगे. अभी हम आपको बताना चाहते हैं. Just we have 10 minutes. We'll finish this. Types of water pollution. Okay. So अभी आपने देख लिया what were the pollutants. अब हम क्या देखेंगे? Types of water pollution.
मैंने आपको फर्स्ट ही क्लास में बताया था पॉल्यूशन का मतलब होता है एनी चेंज इन फिजिकल केमिकल बायोलॉजिकल कैरेक्टरिस्टिक्स ऑफ वाटर बॉडीज. ओके, सो डिपेंडिंग अपॉन द टाइप ऑफ प्रॉपर्टी यू आर चेंजिंग whether it is physical, chemical, physiological or biological, you have types of pollution of water also. So physical pollution means what? Some physical parameters they are being altered to pollutants which are present in the water bodies. Physical parameters में क्या आ सकता है? Temperature आ सकता है, turbidity आ सकती है, then suspended matter आ सकता है, color आ सकता है, odor आ सकता है, foam आ सकता है, रेडियो एक्टिविटी आ सकती है, ये सब चीज आते हैं आपका फिजिकल पॉल्यूशन ऑफ वाटर में. व्हाट यू आर चेंजिंग फिजिकल पैरामीटर्स जनरली. तो जैसे आपने टेम्परेचर चेंज कर दिया वाटर बॉडी का क्योंकि आपने एक हीटेड डिस्चार्जेस किए फ्रॉम द पावर स्टेशंस, फ्रॉम द न्यूक्लियर पावर प्लांट्स, फ्रॉम कोल पावर प्लांट्स, एंड उससे क्या हुआ कि आपका जो डिजॉल्व ऑक्सीजन था उसकी क्वांटिटी डिक्रीज हो गई. फिर टर्बिडिटी, टर्बिडिटी का क्या मतलब है, जैसे कि सेडिमेंट सपोज डिस्चार्ज हुआ है और जो फाइनली डिवाइडेड पार्टिकल्स, फाइनली डिवाइडेड सस्पेंडेड मैटर्स हैं, देन वेस्ट फ्रॉम सुवेज है, वेस्ट फ्रॉम सिरेमिक एंड पेपर इंडस्ट्रीज है, दे कन्वर्ट दी वाटर बॉडीज इनटू टर्बिड. टर्बिड माने क्या हुआ, जो क्लियर ना हो, जैसे लगे कि उसमें मिट्टी मिट्टी ऐसा कुछ है. इट कैन, यही नहीं सिर्फ कि आपका ये जो भी फाइनली डिवाइडेड सस्पेंडेड मैटर है उसी के कारण टर्बिडिटी आएगी. इट कैन ऑल्सो बी कॉज बाई आयरन एंड मैंगनीज सॉल्ट्स बिकॉज दे आर कन्वर्टेड इन टू दे इनसॉल्युबल हाइड्रोक्साइड्स, उसके कारण भी टर्बिडिटी दिखती है. टर्बिडिटी के कारण क्या होगा, जो सनलाइट विच शुड हैव पेनिट्रेटेड बिलो अ सर्टेन डेप्थ बॉडीज, इट इज नॉट एबल टू रीच देयर. सो द ग्रीन एक्वेटिक प्लांट्स दे विल नॉट सर्वाइव इन द वाटर बॉडीज नाउ. ओके, सो द वाटर बॉडीज अगेन व्हाट विल हैपन, ऑक्सीजन कम हो जाएगा, ग्रीन प्लांट्स की डेथ होना शुरू हो जाएगी, फिशेस को ऑक्सीजन कम मिलेगा, तो दिस नॉट वेरी एडवाइजेबल. देन सस्पेंडेड मैटर, सस्पेंडेड मैटर में भी जनरली इनऑर्गेनिक और ऑर्गेनिक, एंड इट इंक्लूड्स सॉयल एंड मिनरल पार्टिकल्स विच कैन कम फ्रॉम स्टॉर्म और फ्लड वाटर, एंड सस्पेंडेड सॉलिड्स दे डिपॉजिट ऑन द बेड ऑफ द वाटर बॉडीज, एंड इफ द क्वांटिटी इज हाई और फ्लो ऑफ वाटर इज लो, देन द नेचर ऑफ द बेड इट चेंजेस एज आई जस्ट डिस्कस्ड, कि वहाँ पे ऐसे आयंस आ जाएंगे कि दूसरे सेकेंडरी रिएक्शंस दे कैन स्टार्ट, और फिर फौना दे विल बी इफेक्टेड, देन द एनिमल्स, एनिमल लाइफ विल बी इफेक्टेड. सो ऑल दीस थिंग्स बिकम इफेक्टेड बाय द सस्पेंडेड मैटर. नाउ द कलर ऑफ द वाटर बॉडी, कलर किस लिए होगा, कलर कैन बी चेंज्ड क्योंकि हम लोग जो भी इनऑर्गेनिक या ऑर्गेनिक मटीरियल जो डिस्चार्ज करते हैं वो ज़्यादातर रीजन बन जाता है कलर चेंज का. आपने कोई डाइज डिस्चार्ज कर दी है, टैनिंग, जो टैनिंग इंडस्ट्री, पल्प इंडस्ट्री से डाइज अगेन दे आर यूज्ड देयर, देन फ्रॉम स्टील इंडस्ट्रीज फेरस सल्फेट, फेरिक क्लोराइड, ये सब जब वाटर बॉडी में डिस्चार्ज होते हैं तो आप सब लोग जानते हैं कि मेटल ऐसे कलर होता है, तो जो भी जाएगा वाटर बॉडी में वो अपना कलर देगा, एंड द कलरेशन में भी हार्मफुल ऑल्सो, एंड इफ इट इज नॉट हार्मफुल इट कैन बी रीजन फॉर कन्वर्टिंग द क्लियर वाटर बॉडी इन टू सम अदर थिंग, जैसे कि उसके जो सनलाइट जो पेनिट्रेट कर रहा है या उसमें कोई जो रिएक्शंस पहले नहीं हो रहे थे वो रिएक्शन शुरू हो जाएंगे, तो मेनी थिंग्स कैन हैपन. नाउ फोम, फोम कहाँ से आएगा, सिंथेटिक डिटर्जेंट से आएगा, और वो सरफेस टेंशन वाटर का कम कर देगा एंड वो वाटर को अनफिट बनाता है यूज के लिए. रेडियो एक्टिविटी भी हम डिस्कस कर चुके हैं, इट इज़ वेरी हार्मफुल. सो दिस वॉज फिजिकल पॉल्यूशन ऑफ वाटर. इसके अलावा हो गया ना, मैंने आपको क्या बताया, taste and odor also is there besides this, taste and odor, color, taste, odor, turbidity and temperature, all these come under your physical pollution. So, kabhi aap dekhte honge na pani ka taste change ho gaya, to wo kiske karan, jo metal ions present hai, inorganic pollutants present, organic pollutants, ya koi microorganisms zyada pahunch gaya, algae pahunch gaya, unke karan taste change ho gaya. Then odor, badbu aane lagti hai bahut gandi si, वो क्यों, क्योंकि आपने स्पेसिफिक कोई ऑर्गेनिक पॉल्यूटेंट डाल दिया है जो बहुत गंदा महकता है, तो वो उसको एकदम गंदा महकने का आएगा पानी. देन वी कम टू पॉल्यूशन, केमिकल पॉल्यूशन में आपकी कैटेगरी आती है इनऑर्गेनिक पॉल्यूशन एंड ऑर्गेनिक पॉल्यूशन. इनऑर्गेनिक पॉल्यूशन किसके कारण होगा, जो मेटल आयंस प्रेजेंट है उनके कारण होगा. सो मेनी मेटल लाइक कॉपर, जिंक, लेड, निकल, क्रोमियम, कैडमियम, सिल्वर, मर्क्यूरी, आयरन, vanadium, uranium, they all are very harmful. Then you have other also toxic inorganic substances like
trichlorine, ammonia, hydrogen sulfide, soluble sulfides, salts, they also. Then acids and bases जो होते हैं वो अगर water body में पहुंच जाए वो कहाँ से आते हैं? Corrosion of metal से, concrete structure से, pipe से, या कोई industries उनको destroy है. इसमें से common आपके sulfuric acid and hydrochloric acid है. Then organic pollution of water bodies. This is due to the presence of carbohydrates, fats, proteins, and other similar organic substances, which are generally found in sewage or other industrial waste. So if untreated sewage and domestic waste is discharged into the water bodies, then they become the reason for these carbohydrates, fats, proteins, and other organic substances. Then you have physiological pollution of water. ये फिजियोलॉजिकल पॉल्यूशन अगर हम बोले तो ये एकदम अलग कैटेगरी नहीं बोलेंगे, यहाँ पे डिस्कस किया गया है. हम अगर बात करते हैं तो फिजिकल, केमिकल, बायोलॉजिकल इन कैटेगरीज है. फिजियोलॉजिकल पॉल्यूशन का मतलब क्या हुआ कि जो फिजियोलॉजी वाटर की इफेक्ट करे. टेस्ट एंड ऑर्डर इट इज कॉमन फॉर फिजियोलॉजिकल पॉल्यूशन एज वेल एज फिजिकल पॉल्यूशन ऑफ वाटर. एंड जनरली द elements or the metals which are responsible for it is salts of iron, manganese and chlorine, H2S, phenols and unsaturated hydrocarbons. Then you have biological pollution of water. Biological pollution of water is due to the presence of certain bacteria, fungi, algae, viruses, pathogens, parasitic worms, parasites, helminthic ek category hai. Then koi bhi jo microorganisms water bodies mein excess present ho jayenge, they can be considered under biological pollution. और ये आपके बहुत सारे सोर्स से आ सकते हैं, इंडस्ट्रियल वेस्ट से आ सकते हैं, या फिर ह्यूमन डोमेस्टिक सुवेज या फिर एनिमल वेस्ट से भी आ सकते हैं, फार्म से भी आ सकते हैं. फार्म में जो डोमेस्टिक जो एनिमल वेस्ट होता है उसको वॉश आउट करके आगे. बट अगर हम इनको ऐसा पानी हम पी लेते हैं तो बहुत हार्मफुल होता है, क्योंकि आप जानते हैं वाटर बॉर्न डिजीज बहुत सारे हैं. पैरा टाइफॉइड, टाइफॉइड, डिसेंट्री, एमीबिक डिसेंट्री, और आपके हिपेटाइटिस, ऑल दीज आर वाटर कोलिक में जो आपके कोलिन होता है, कोलन होता है, कोलन में जाता है, बहुत पेन होता है, दैट इज ऑल्सो वाटर बॉर्न. सो ऑल दीज टाइप्स ऑफ डिजीजेज विच यू कैन सी इन ह्यूमन बींग्स, दे आर ड्यू टू बायोलॉजिकल पॉल्यूशन ऑफ वाटर बॉडीज. आई थिंक वी हैव रीच्ड अ टाइम, दिस 10:58. आई थिंक आई विल स्टॉप हियर. सो दिस इज ओके व्हाट वी डिस्कस्ड ऑल ऑफ यू. Okay, so I think I'll take your attendance. Let me take your attendance first. Okay, Santhan, I'm leaving. I have taken a turn.
news. Okay.